दोस्तों, कोई भी युवा जब किसी लाइन में काम करता है तो उसके बारे में रिसर्च जानकारी जरूर जुटाना जरूर चाहिए। आज मंजीत जिसे मेरी मुलाकात हुई है, जो एक युवा होते हुए एक वेटनरी कंपनी में वैक्सीन का काम करते हैं, एमआर का काम करते हैं। इसके बावजूद जब वो डेयरीज पे जाते हैं तो उनसे प्रेरित होकर इन्होंने अपना डेयरी फार्म शुरू किया है। एक पशु की शुरुआत किया था, धीरे धीरे जैसे सैलरी और दूध का प्रॉफिट आता गया तो उन्होंने अपने दूध पशुओं की संख्या बढ़ाई। लगभग 20 पशु हीफर काउंट करके इनके पास हैं। तो कैसे इन्होंने सारी जानकारी जुटाई, कैसे शुरुआत किया, कैसे डेयरी वालों को टच में रहते हुए जानकारियाँ अचीव की, जो भी कमियां रह गई उसमें सुधार किया और आज अच्छा खासा मुनाफा कमा रहे हैं और फ्यूचर का प्लान है कि बहुत बड़ा इस काम को करें। तो इसके बारे में जानकारी लेते हैं, मंजीत से पूछते हैं कैसे उन्होंने काफ़ी पढ़ाई करने के बाद काम की शुरुआत की थी। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू में सबसे पहले आपकी जो पढ़ाई है, एजुकेशन जो शुरुआत से आपने किया है वो जानना चाहूँगा, और कितनी पढ़ाई के बाद आप डेयरी लाइन में आपने काम शुरू किया, इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल से हमें शुरुआत से बताएं। मैंने बीए कंप्लीट की है, ग्रेजुएशन अपने पीकेएसपीजी कॉलेज कनीना से। हाँ जी। अभी पोस्ट ग्रेजुएशन के अंदर एमबीए चल रही है मेरी मार्केटिंग से, जीजीयू हिसार से। हाँ जी। ठीक है, उसके बाद में मैंने एज ए एमआर एक कंपनी को ज्वाइन किया वेटनरी के अंदर। और उसके बाद में मैं जैसे ही फार्मों पे मैंने विजिट स्टार्ट की तो काफ़ी डेयरी फार्मर से मिला, तो उन्होंने मेरे को बताया कि भाई तू इस लाइन में है, तेरे को नॉलेज भी है, भी धीरे धीरे और भी हो जाएगी। बिल्कुल। तो आप थोड़े बहुत पशु रखें और उसको बढ़ावा दें। हाँ जी। तो उससे मैंने लगा कि भाई एमआर की जो लाइन है वो ज़्यादा लॉन्ग टर्म तक है नहीं, वो बहुत भागना पड़ता है पैसे के पीछे। तो मैंने सोचा कि एज ए स्पोर्ट के अंदर पैसे कमाने के लिए मैं डेयरी का सहारा लूँ। अच्छा जी। ठीक है, तो मैंने एक पशु से स्टार्ट किया था इसको। शुरू में एक पशु से। किस समय किस टाइम पे लेके आए थे? आज से 2.5 साल पहले लेके आया था मैं एक पशु। हाँ जी। हाँ जी। और उसके बाद कैसे, मतलब आपने पशु खरीदे हैं या फिर एक दो पशु उसके बच्चे तैयार हुए हैं? कैसे, कितने पशु आपके पास कुल अभी तैयार है? 2 बच्चे तैयार हुए हैं मेरे पास अपने घर के। हाँ जी। और बाकी मैंने खरीदे हैं, जैसे दूध के पैसे आए, कुछ मेरी सैलरी के पैसे आए, वो मिला के और फिर मैंने एक गाय परचेज कर ली। फिर कुछ दिन दूध बेचा। हाँ जी। और फिर पैसे मिलाए और कुछ फिर गाय ले आया। अच्छा जी। इस हिसाब से अभी मेरे पास टोटल 20 पशु हो गए हैं। 20 पशु हो चुके हैं। कुछ ड्राई है, कुछ मिल्किंग के अंदर है। हाँ जी। तो आपने क्या सोचा, मतलब जैसे कि आप एमआर का जॉब करते हैं, सुबह से शाम तक डेयरी फार्म पे वैक्सीन लेके विजिट करते हैं, तो क्या लगा आपको इस काम में बचत है या फिर क्या, मतलब क्या संभावना है इस काम में? जैसे कि अदर जो भी डेयरी फार्मर्स हैं वो मित्र से हो गए, उन्होंने भी बताया कि भाई बचत है, और 2.5 साल से मैं भी कर रहा हूँ तो मेरे को भी लग रहा है कि इसके अंदर बचत है। तो धीरे धीरे मैं अपने काम को इसको बढ़ाता जा रहा हूँ। अच्छा जी। तो कितना दूध उत्पादन आपका फिलहाल है? अभी मेरे पास 170 से 180 के बीच में है। 180 के आसपास। हाँ जी। तो जैसे कि मान लो 20 पशु हैं, तो कितने मिल्क में आपके एट अ टाइम चल रहे हैं? अभी मेरे पास 7 काउज मिल्क के अंदर है। अच्छा जी, 7 काऊ है और 170 लीटर दूध तैयार है। तो थोड़ा प्रॉफिट जानना चाहूँगा, कितना बचत आपका दूध में आ जाता है? दूध में जैसे कि बचत तो ये है कि अब अगर सभी काउज मिल्किंग के अंदर हो तो बचत ज्यादा हो जाए। एट प्रेजेंट टाइम के अंदर क्या है कि मेरे पास 30 से 35 हजार रुपए की बचत है। इतनी बचत? हाँ जी, क्योंकि पीछे मेरे पे 4-5 हीफर्स भी हैं, वो भी उनका भी खर्चा है। हाँ हाँ। साथ में जो बैठने वाली गाय हैं उनका भी है। बिल्कुल। तो प्रॉफिट थोड़ा कम आ रहा है अभी, 30-35 हजार रुपए के आसपास इतना आ रहा है। हाँ जी। तो जैसे कि आपने शुरुआत में गाय खरीदी थी तो डेयरी फार्मर ने आपको खरीदवाई थी या फिर आपने खुद सोच समझ के देखा खरीदा था पशु को? मैंने ही एक पहले उसकी डेयरी थी तो अभी लाने बेचने का काम कर रहे हैं, वहाँ से मैंने स्टार्ट की थी। हाँ जी। और एक डेयरी फार्मर मेरे साथ था, उन्होंने मेरे को दिलवाई थी। अच्छा जी। हाँ जी। तो आपने क्या लगा, मतलब जो पहला पशु आपका सही आया था या उसमें कोई चूक रह गई थी? नहीं नहीं, बिल्कुल सही था, जितना दूध था बताया उससे ज्यादा ही दिया अपने घर पे आगे। अच्छा जी। तो जैसे कि मान लो शुरुआत में काफ़ी दिक्कत आती है पशु को मेंटेनेंस रखना, मैनेजमेंट करना, खुराक का, तो आपको कैसा, मतलब क्या कुछ खिलाते हैं आपको? और पीक पॉइंट पे जो पीक का जो पशु है मिल्क यील्ड का, कितने लीटर दूध है उसका? अभी फिलहाल जो चल रहा है मेरे पास वो तो है 35 के आसपास। अच्छा जी। और एक मेरी ये गाय है पीछे जो हमने झज्जर लगाई थी। हाँ जी। इसने 45 लीटर मिल्क दिया था अपने पास। 45। तो इसको मैं मेंटेन नहीं कर पाया, मैं भी नया था। हाँ जी। इस फील्ड के अंदर नॉलेज भी थी, फिर भी मैं नहीं कर पाया। और इसकी काविंग जो थी वो जनवरी में हुई थी। अच्छा जी। ठीक है, तो एक बार हमने इसको सीमन लगाया तो उस टाइम पे कंसीव इसने किया नहीं, बाकी ये हिट में भी नहीं आई। अच्छा। 1-1.5 महीने तक, 2 महीने तक, फिर आ गई गर्मी। अच्छा। तो फिर इसको हमने सीमन नहीं करवाया। अभी ये 2 महीने की प्रेग्नेंट है। 2 महीने प्रेग्नेंट? हाँ जी। अभी जैसे सर्दी आई तो इसको प्रेग्नेंट करवाया है। तो कौन सी लैक्टेशन में है ये 3rd में, अभी 4th में काविंग करेगी आगे। 4th में काविंग करेगी। तो आप जब लेके आए थे इसको, जो 35 लीटर दूध इसके तैयार था? नहीं नहीं, ये ब्याने से पहले ली थी मैंने। ब्याने से पहले ली थी। हाँ जी।
तो मतलब उस टाइम पे आपका 45 लीटर दूध हो चुका था, आप उसको संभाल नहीं पाए ढंग से। हाँ जी, मैं इसको संभाल नहीं पाया, गर्मी का मौसम था, अच्छी मेरे पास फैसिलिटी थी नहीं, हाँ जी, हाँ जी। तो इसलिए मैं इसको मेंटेन नहीं कर पाया था। तो क्या क्या कमियां रह गई थी गर्मियों में? क्या फोगर वगैरह कमी रह गई थी या खुराक का कोई कमी रह गई थी? खुराक में भी थोड़ी बैलेंस डाइट नहीं बन पाई, अच्छा जी, और फोगर भी नहीं था अपने पास, कूलर की व्यवस्था नहीं थी। अच्छा जी, हाँ जी, तो उस वजह से गर्मी ज्यादा थी, तो कंसीव नहीं कर पाई, ये गर्मी का मेन कारण था। गर्मी का मेन रीजन रहा। हाँ जी, तो दूसरा पशु मैं और जानना चाहूंगा, आपका दूसरा पशु है, इसकी क्या मिल्क कैपेसिटी है और कैसा पशु है ये अभी सर इसको 4 महीने हो गए काविंग को, अच्छा जी, 1.5 महीने के आसपास प्रेग्नेंट है। अच्छा जी। 24 से 25 लीटर दूध तैयार है इसके अंदर। 24 से 25 लीटर। हाँ जी, तो कौन से मिल्क उसमें लैक्टेशन में है ये 4th में है। 4th लैक्टेशन में हाँ है, जी, तो बहुत ही बढ़िया। और तीसरा पशु हमें तरह और दिखाएं। इसने अभी काविंग की है जी 2 तारीख को। 2 तारीख को हाँ जी, अभी फिलहाल 33 लीटर दूध तैयार है इसके अंदर। तैयार है। हाँ जी, कौन से लैक्टेशन में? ये 3rd में है। 3rd लैक्टेशन में। जी भाई। तो ये आपकी पिछली बार आपके पास थी या फिर नहीं, अभी ये है? मैंने अभी परचेज की है। अभी परचेज किया है, बहुत ही बढ़िया। तो थोड़ा सा मैं इसका प्राइस और जानना चाहूँगा। आपने इतना अच्छा पशु खरीदा, तो कोई नया बंदा खरीदना चाहे तो कितने रुपए के आसपास का पशु आपने लिया है? ये मैंने 85 का लिया है। 85,000 का, यस, मतलब 35-40 लीटर के आसपास का पशु 85 अप्रोक्स। मिलते तो ज्यादा ही हैं, लेकिन अपना बैठने वाला था डेयरी फार्मर, उसी से मैंने ली थी। बोले तेरे को मैं एक गाय दे देता हूँ। अच्छा अच्छा, कोई नहीं, बिल्कुल, बहुत ही बढ़िया। इससे अगला पशु थोड़ा और बताएंगे। ये देखिए, इस पशु की क्या पोजीशन है? इसके अंदर अभी 35 लीटर मिल्क तैयार है जी। अच्छा जी। और काविंग को हो गया 1.5 महीना। 1.5 महीना हो चुका हाँ है। जी, कौन से लैक्टेशन का पशु ये है? 2nd लैक्टेशन के अंदर है। सेकंड का। तो ये भी आपने खरीद दिया है? ये मैंने पहले ली थी जब मैंने स्टार्टिंग की थी। अच्छा जी, हाँ जी, उसके 9-10 महीने बाद ली थी मैंने। अच्छा अच्छा। हाँ जी, उस टाइम पे काफी दिन की ब्याई हुई थी ये। मेरे घर पे ही आके प्रेग्नेंट हुई थी, और अभी काविंग की 1.5 महीना हो गया इसको। 1.5। तो ये कितने प्राइस में ली थी आपने? ये मैंने उस टाइम पे 95 की ली थी। 95 हाँ जी, की। इसको 8-9 महीने हो गए थे ब्याए हुए। अच्छा अच्छा। तो जैसे कि आपको लगभग 2 साल हो चुके हैं इसको काम में करते हुए, जी जी। तो क्या कोई कमियां, मतलब कमियां मीन्स कोई गलतियां आपसे हुई हैं, या फिर आप जो ये चूक हो गई उसको मेरे को सुधार करना चाहिए था, वो क्या कमियां मैं जानना चाहूंगा। कमियां तो यही हैं कि फीड जो मैनेजमेंट है वो अच्छे से रखें। क्या मेरे मैनेजमेंट, अंदर। क्या कमियां रही मतलब आपके काम में? मेरे में तो यही रहा कि जो फीड का बैलेंस नहीं बन पाया, अच्छा जी, यही है मेन। तो मतलब ठीक है। एक प्रॉपर डाइट जो होनी चाहिए प्रॉपर पशु डाइट का। नहीं दे पाया मैं। अच्छा, अभी क्या कैसे आप मैनेजमेंट कर रहे हैं, क्या खिला रहे हैं अभी? अभी तो मेरे पास साइलेज है हाँ और जी। फीड है जी। साइलेज आप परचेज करते हैं? हाँ जी, और फीड आपने खुद बनवाया है? हाँ जी, अपने यहीं से कनीना से लेते हैं। अच्छा जी, ठीक है। इसके अलावा जैसे कोई बीमारी वगैरह पशु में आती है, या फिर जो वैक्सीन का आप काम करते हैं, वैक्सीन वगैरह, ये किस तरह से मैनेजमेंट करना चाहिए? वैक्सीन जैसे कि FMD की होती है, हाँ और जी। HF के अंदर तो थलेरिया भी आता है जी, ज्यादा से ज्यादा। अच्छा जी, हाँ जी, तो इस टाइम पे जैसे कि बेस्ट टाइम होता है कि आप 8वें 9वें 10वें महीने के अंदर तो HSFMD की वैक्सीन करवाएं। अच्छा ठीक है, उसके बाद में आप दूसरे तीसरे महीने, पहले दूसरे तीसरे महीने में आप थलेरिया की वैक्सीन करवाएं। अच्छा जी, हाँ जी, और एक HF के अंदर आती है बुरसोला की वैक्सीन, अच्छा। जो कि काफ के अंदर ही लगती है। अच्छा, बुरसोला एक बहुत ही खतरनाक और भयानक बीमारी है। डिजीज है। अच्छा जी, हाँ जी, तो वो 4 से लेके और 10 महीने के हिफर को लगता है, अच्छा। और उसकी उम्र में एक बार ही लगेगी बस उसको। हम्म, उसको कभी बुरसोला नहीं होगा। नहीं होगा उसको। अच्छा, बुरसोला अगर हमारे फार्म में एक गाय को है तो वो सभी को हो जाएगा, सभी को हो धीरे जाएगा। धीरे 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 अच्छा सभी जी, को ऑटोमेटिक। बिल्कुल सही है। अच्छा, जैसे कि आपने पशु धीरे धीरे बढ़ाए हैं, तो मतलब आपको जो कैसा काम लग रहा है, आप इस काम को और बढ़ाएंगे, या फिर कुछ क्या हमारे जो व्यूवर्स को संदेश देना चाहेंगे? अच्छा काम है, बढ़िया काम है जी, हम तो यही कहते हैं। और मेरे को तो बहुत आगे तक बढ़ाना है इसको धीरे धीरे। जैसे 2 साल में मैंने स्टार्ट पहले किया था, तो मैंने एक गाय से स्टार्ट किया था। अच्छा, अभी मेरे पास 14-15 गाय हैं, बाकी हीफर्स हैं, हीफर्स टोटल 20 पशु हैं। अच्छा जी, ठीक है जी, बिल्कुल तो अपने को तो और आगे जाना है। बिल्कुल। हाँ जी, तो इसका हमें क्या संभावनाएं लग रही हैं, मतलब फ्यूचर में है इसमें संभावनाएं? फ्यूचर में स्कोप तो है ही जी। मिल्क तो सबको चाहिए, हाँ जी, और घी भी सबको चाहिए, अच्छा जी, दही भी सबको चाहिए। बिल्कुल। और आम जो फार्मर्स हैं, जो 1-2 भैंस रखने वाले हैं, गाय रखने वाले हैं, वो छोड़ते जा रहे हैं इसको। बिल्कुल दूध तो उनको भी चाहिए, बिल्कुल घी भी चाहिए, लस्सी भी चाहिए। बिल्कुल। अच्छा, जैसे आप युवा हैं, आपकी बहुत काफ़ी कम उम्र है,
तो कोई युवा ही इस काम में शुरुआत करना चाहे तो उसको क्या मतलब ट्रेनिंग वगैरह लेनी चाहिए, कैसे शुरुआत करे, मतलब क्या सावधानियां बरतें उस चीज़ में? पहले तो वो ट्रेनिंग ले, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर सेंटर होता है, वहाँ पे ट्रेनिंग मिलती है 15 से 20 दिन महीने की। ठीक है। वहाँ पे ट्रेनिंग ले और अच्छे डेयरी फार्मर के टच में रहे, अच्छा जी। तो ही वो सक्सेस हो पाएगा इस बिजनेस के अंदर। बिल्कुल, मतलब ट्रेनिंग से ही काम नहीं चलेगा। हाँ जी, उसके टच में जरूर उसके है। टच में अपर लाइन में एक अच्छा फार्मर होना चाहिए जो उसको गाइड करे टाइम पे टाइम, तेरे को ये करना है, अब ये करना है, अब ये करना है। तो आपको किसकी सहायता से मतलब आपका काम अच्छा चला है? अपने यहीं पे पड़ोस में मेरे फार्मर भाई हैं सुधीर सुंदरा से। हाँ जी। ठीक है, वो मेरे को गाइड करते हैं, अब ये करना है, अब ये करना है। अच्छा अच्छा, उससे काफ़ी बेनिफिट हुआ आपको। जी जी। तो मंजीत भाई, मैं आपके कॉन्टैक्ट नंबर और जानना चाहूँगा, कोई युवा आपसे जानकारी लेना चाहे तो? 890 हाँ जी। 1190 हाँ जी। 446। इतनी बेहतरीन जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।